स्कूल बस कैसे चलती है, ये सोच सोच के थक गए। चलो डीजल इंजन के जादू को समझते हैं। ठीक है, मान लो डीजल इंजन एक बड़ा सा पंप है। सबूत से पहले ये हवा अंदर खींचता है और उसे तब तक दबाता है जब तक वो बहुत गर्म ना हो जाए। फिर इसमें डीजल फेंकता है, गर्मी से डीजल फटता है और पिस्टन नीचे धकेलता है। पिस्टन का ऊपर नीचे होना एक डांस मूव जैसा है जो घूमने की गति बनाता है और बस के पहियों को चलाता है। तो अगली बार जब तुम डीजल वाली गाड़ी में बैठोगे तो तुम्हें पता होगा कि नीचे एक छोटी सी धमाके वाली पार्टी चल रही है जिससे तुम स्कूल पहुंचते हो।